क्वेश्चन नंबर 36। अगला क्वेश्चन लेके चल रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 36 लिखा है कि 52 पत्तों के एक गड्डी में से 2 पत्ते निकाले गए, तो निकाले गए पत्ते 2 इक्के होंगे, इसकी क्या संभावना है? यानी टोटल 52 पत्ता होता है, कुल पत्ता 52 निकाली गई पत्ता 2 और इक्का है, ठीक है। तो टोटल 52 हो गया, निकाला गया इक्का हो गया। तो इक्का का पत्ता जो होता है 4 को होता है। तो क्या होगा इसमें कि टोटल हो जाएगा 52 में से चुना गया 2 ठो, 52 में से चुना गया 2 ठो, लेकिन इक्का का जो होता है 4 को होता है। तो 4 को में किस 4 को होता है 4 को, तो 4 को में से क्या चुना गया 2 ठो चुना गया, ठीक है। अब ये चुना गया, अब यही हो जाएगा आपका आंसर। तो क्या होगा कि फैक्टोरियल 4 बटा में फैक्टोरियल 2 गुने फैक्टोरियल, फिर घटाया जाएगा 4 में से 2 गया फैक्टोरियल 2 पूरा बटा में, इधर रहेगा आपका फैक्टोरियल 52 और नीचे हो जाएगा फैक्टोरियल 2 और फिर एक बार घटा के फैक्टोरियल 50। इस तरह से हो जाएगा। अब आगे देखते हैं, इसको आगे जो बढ़ाएंगे यहाँ से फैक्टोरियल 4 बटा में फैक्टोरियल 2 गुणे फैक्टोरियल 2 हो जाएगा, और फिर यहाँ से हो जाएगा इसको ऊपर ले जाएंगे फैक्टोरियल 2 गुणे फैक्टोरियल 50 बटा में फैक्टोरियल 52 हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। दिखाई दे रहा है ना? अच्छा, यहाँ से तोड़ेंगे तो फैक्टोरियल 2 से फैक्टोरियल 2 खत्म हो जाएगा, और फैक्टोरियल 2 से फैक्टोरियल 2 यहाँ से खत्म हुआ तो इसमें 4 गुणे 3 बचेगा, ठीक। अब यहाँ से फैक्टोरियल 50 है फैक्टोरियल 52 में से कटेगा तो 52 बचेगा, अब गुणे 53 बचेगा। तो यहाँ से आपका 3 गुणे 4 52 गुणे 53, यहाँ 3 होगा, 4 और 3 52 गुणे 53। तो यहाँ से होगा 13 चौके 52 और यहाँ 52 है ना, 51 बचेगा जी, 51 बचेगा, 51 बचेगा। फिर कितना आ जाएगा 3 एकम 3, 13 चौके 52 हो जाएगा, 3 एकम 3 70, यानी 17 या 51। तो आपका 1 बटा में बचेगा 13, 13 सत्ते 91, 13 और 9 22, यानी 1 बटा 221 आपका आंसर, ठीक है। 1 बटा 221 आंसर हो जाएगा आपका ये। क्वेश्चन नंबर अगला देखा जाए 37। हम ये चीज देख रहे हैं इसमें कि 9x² प्लस px प्लस 16 का पूर्ण वर्ग हो तो p का मान क्या होगा। ये बताइए कि हम इसको 3x के पावर स्क्वायर प्लस px प्लस 4 के पावर क्यों लिख सकते हैं। अच्छा, क्यों जब हम लिख सकते हैं, यहाँ एक चीज देख रहे हैं कि a प्लस b का होल स्क्वायर बराबर a स्क्वायर प्लस 2ab प्लस b स्क्वायर लिख सकते हैं। जब हम ये देख रहे हैं कि a बराबर है 3 और b बराबर है 4, a बराबर 3 और b बराबर 4, वही चीज़ है यहाँ पर px लिखा हुआ है, यानी यहाँ पर क्या है 2ab बराबर px, ठीक है। 2ab बराबर px। तो हम ये चीज बताना चाह रहे हैं यहाँ से, अगर इसको भी ये इस तरह से लिखा जाए तो यहाँ पर px बराबर 2ab लिख सकते हैं, 2ab यहाँ से, तो यहाँ से क्या हो जाएगा 3x स्क्वायर
प्लस पी एक्स के जगह पर हम लिख सकते हैं 2a और 3 और 4 लिख सकते हैं 3 4 और प्लस 4 का स्क्वायर। बोलिए ऐसे लिख सकते हैं आराम से। यानी कहने का मतलब कि 2 इंटू 3 इंटू 4 बराबर पी एक्स हो गया। ए बराबर 3 बी बराबर 4 यहाँ से करके यहाँ से हटा दिए हो गया। तो क्या इसको हम ये चीज़ बोल सकते हैं कि ना कि 3x प्लस 4 का होल स्क्वायर बोल सकते हैं। तो जब वर्ग है तो आपका आंसर 3x प्लस 4 आंसर हो जाएगा। 3x प्लस 4 आंसर हो जाएगा आपका। 3x प्लस 4 आंसर हो जाएगा। 3x प्लस 4 आंसर हो जाएगा। यानी वर्ग इसका वर्ग है 3x प्लस 4 का वर्ग है। ठीक है 3x प्लस 4 का वर्ग है। तो p का मान बताना है यहाँ से। p का मान बताना है यहाँ से। तो जब p का मान बताना है तो देखिए तो x का मान यानी x का मान जो होगा x का मान हो जाएगा आपका 4 बटा माइनस 4 बटा 3 हो जाएगा। 4 बटा 3 हो जाएगा। तो यहाँ से 12 12 दूना 24 बराबर p गुणे माइनस 4 बटा 3। तो यहाँ से 4 से कटेगा 6 बराबर p माइनस 3 और यहाँ से क्या हो जाएगा ये p बराबर 36 18। यहाँ से 18 ये गलत हो गया। यहाँ से ऐसे नहीं करेंगे। देखिए आंसर आपका चाहिए था px। तो px बराबर हो गया आपका। यहाँ से देखिए तो px p का मान हो जाएगा 2 गुणे 3 गुणे 4। यहाँ से यानी p का मान हो गया 2 गुणे 4 यानी 24। ये प्लस और माइनस दोनों में होगा। यहाँ से आंसर हो जाएगा। अगर ऐसे बनाते हैं तो ठीक है, नहीं तो डायरेक्ट आंसर इसका देखिए मार सकते हैं बना सकते हैं। यहाँ से आप ये देख रहे हैं कि a प्लस बी का होल स्क्वायर है। इस फॉर्मूला हो जाएगा और a बराबर 3 b बराबर 4 मिल गया। यहाँ से मिल गया। ठीक है तो 2a भी बीच में होता है ना तो चलते हैं 12 12 दूना 24 एक बार माइनस प्लस वहाँ से बना सकते हैं अपने आराम से। अगला क्वेश्चन लेके चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 38 दिया गया है दो समीकरण दिया गया है। इसको रेखा माना गया है और पूछा गया है कि इसके बीच का कोण क्या होगा। तो ये m1 बराबर माइनस a बाई बी और m2 इसमें से निकाला जाएगा माइनस a बाई बी। यहाँ से इसमें से क्या हो जाएगा माइनस यहाँ एक छुपा हुआ है एक और यहाँ से 3। ए और बी का मान ये हो जाता है। ए पहला अक्षर का गुणज और दूसरा का गुणज बी हो जाता है। उसी तरह से यहाँ x का गुणज 1 है तो एक हो जाएगा माइनस पहले से यहाँ से फॉर्मूला। और b का y का गुणज 2 है -2। ये माइनस माइनस खत्म यानी 1/2 हो जाएगा। देखिए आईएससी में आप लोग पढ़े होंगे 11 क्लास या 12 क्लास में tan थीटा मॉड में क्या होता है कि m1 माइनस m2 मॉड में ही रहेगा 1 प्लस m1 इंटू m2। ये पढ़े होंगे आप लोग। यहाँ से m1 का मान मिलेगा मेरा 1/3 माइनस m2 का मान मिला 1 माइनस 2 मॉड में बटा 1 प्लस 1 माइनस 3 और गुणा 1/2। यहाँ से इतना हो गया। चलिए आगे चलते हैं। जब इसको हल करेंगे तो 6 हो जाएगा। 6 होगा
फिर क्या होगा यहाँ से आगे, जब 6 होगा तो माइनस माइनस हो जाएगा 2 माइनस 3 बटा में यहाँ से 1 प्लस माइनस है ना, तो माइनस हो जाएगा, माइनस आ जाएगा, माइनस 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 हो जाएगा, 1/6 हो जाएगा, मोड में ही रहेगा। यहाँ से आपको मिलेगा -5 और 6, -5/6, अब बड़का बटा हो जाएगा 1, 6 1, 5 बटा यहाँ से हो जाएगा 6, पूरा मोड में रहेगा, ठीक है, पूरा मोड में रहेगा। तो यहाँ से मिल जाएगा आपका 5 से 5 कटेगा और 6 से 6 कटेगा, तो -1 मिलेगा मोड में। लेकिन फिर इसको जब लेकर चलेंगे तो खाली मिल जाएगा 1, यहाँ से मिलेगा, यानी tan थीटा बराबर 1 मिलेगा। मोड से हटेगा तो प्लस प्लस माइनस जो होता है प्लस में ही निकलता है, कुछ भी रहे। तो हम लोग जानते हैं कि tan थीटा बराबर 1 किसका मान होता है, tan में tan 45 डिग्री का मान होता है। tan के साथ tan 45 का मान 1 होता है, तो 1 की जगह पर tan 45 हम रख देंगे, तो ये क्या हो जाएगा, थीटा बराबर 45 डिग्री आंसर हो जाएगा यहाँ से आपका। देखिए थोड़ा लॉन्ग तो बन रहा है, लेकिन समझना है और अपने से बनाना है। क्वेश्चन नंबर अगला हम चलते हैं 39, ठीक है। 39 में आंकड़ा दिया गया है 52, 45, 49, 54, 56, 52, x -3 और 56 इतना दिया हुआ। कह रहा है कि इसका बहुलक जो है 52 है। बहुलक, बहुलक कितना है, 52 दिया गया है। बहुलक मतलब क्या होता है, ये चीज पहले समझिए। बहुलक मतलब होता है कि जो बार बार आया, सबसे अधिक बार आया, सबसे अधिक बार यहाँ कौन कौन है, देखिए तो 52 है, यहाँ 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 52, 2 बार 52 है, ठीक है। ये और देखते हैं 45, 45 एगो है, 49, 49 एगो है, 54, 54, 54 एगो है, 56, 56, 56 दो है। तो हम ये देख रहे हैं कि 52 दो है, 56 दो है। अब बहुलक में क्या होना चाहिए, जो सबसे ज्यादा बार होना चाहिए। तो हम ये चीज देख रहे हैं कि 56 दो है, 52 दो है, तो हमारा बहुलक क्या है, 52 है। तो जब 52 बहुलक है तो 52 को ही उठाएंगे, तो जब 52 को ही उठाएंगे तो क्या करेंगे, x -3 बराबर 52 ही ले लेंगे। तो x बराबर कितना हो जाएगा, ये -3 है तो उधर चल जाएगा, तो 55 आंसर आपका बन गया यहाँ से, ठीक है। अगला क्वेश्चन चलते हैं आपका 40। क्वेश्चन नंबर 40, इसमें लिखा गया है, दिया गया है कि किसी आयत की लंबाई चौड़ाई की 2 गुने है। यानी एक आयत है, ठीक, आयत है, इसमें कहा गया है कि आयत की लंबाई चौड़ाई से 2 गुनी है। तो चौड़ाई से 2 गुनी होगी, यानी चौड़ाई छोटा होगा और 2x हो जाएगा लंबाई इसका, ठीक है, लंबाई 2 गुना हो जाएगा। यदि आयत का क्षेत्रफल 7200 वर्ग मीटर है, यानी क्षेत्रफल इसका दिया हुआ है 7200 वर्ग सेंटीमीटर, वर्ग सेंटीमीटर यानी सेंटीमीटर स्क्वायर दिया हुआ है। तो क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, चौड़ाई गुणे लंबाई बराबर 7200 हो जाएगा। अब यहाँ से x स्क्वायर बराबर, यहाँ से 2 से काट दिया जाएगा तो 3600 हो जाएगा। x बराबर